क्या आप जानते हैं जब पहाड़ों में टनल बनाई जाती है तो लैंडस्लाइड रोकने के लिए इसकी फेंसिंग करनी बहुत जरूरी होती है, जिसमें सबसे पहले टनल की खुदाई की जाती है। लेकिन अगर इसे मजबूत नहीं किया जाए तो दीवारों से पत्थर गिर सकते हैं। इसे रोकने के लिए टनल की दीवारों पर मेटल की जाली लगाई जाती है। फिर ड्रिलिंग मशीन से गहरे छेद किए जाते हैं और उनमें मजबूत स्टील स्क्रू लगाए जाते हैं, जिससे जाली दीवार से अच्छी तरह चिपक जाए। इसके बाद कंक्रीट फिक्सर का स्प्रे किया जाता है, जो दीवारों को और ज्यादा मजबूती देता है। जब यह सूख जाता है तो टनल की दीवारें मजबूत हो जाती है और पत्थरों के गिरने का खतरा खत्म हो जाता है। इसी तरह की फेंसिंग पहाड़ों पर भी की जाती है, जिससे लैंडस्लाइड के दौरान सड़क पर पत्थर